बड़ो बहू की जर्नी बहुत अप्स एंड डाउन्स वाली रही है. स्टार्टिंग में काफ़ी डिफ़िकल्ट लग रहा था मुझे सब. डेली सोप करना कोई हल्की बात नहीं है, कोई इजी बात नहीं है. यहाँ लोग बहुत मेहनत करते हैं, स्पेशली क्रू. एक्टर्स को तो सबसे चिल जॉब है. एक्टर्स कितना फ़ायदा उठाते कि वो एक्टर्स है, बाकी लोग बहुत मेहनत करते हैं. तो मैंने वो एक्सपीरियंस किया कि एक्चुअली कितना हार्ड वर्क जाता है किसी भी काम के लिए. सो या आई लर्नड दैट एंड इट्स जस्ट बीन अ वेरी गुड जर्नी. मैंने बहुत कुछ सीखा. मैंने मेरी हिंदी बहुत अच्छी हो गई, मेरी हरियाणवी काफ़ी ढंगी हो गई. मैं सीन पढ़ती हूँ आजकल जल्दी से, और मैं एक ही रीडिंग में अच्छा चलो करते हैं, नहीं तो पहले लाइक 5-6 बार सीन पढ़ना पड़ता है, फिर रिहर्स करना पड़ता है. लेकिन अब इतना आसान हो गया कैमरे के लिए एक्टिंग करना. या मैंने कैमरा, लाइटिंग, डायरेक्शन टीम, कैमरा टीम से बहुत कुछ भी सीखा है, क्योंकि मैं क्रू के साथ बहुत टाइम स्पेंड करती थी, साउंड के बारे में भी. सो मुझे ये अच्छा लगा कि मुझे ये सब भी सीखने को मिला, सिर्फ एक्टिंग के अलावा बाकी सब भी देखने को मिला कि क्या क्या होता है एक टीवी सेट पे. बहुत सारी स्पेशल मेमोरीज है, मैं उसमें से एक नहीं चुन सकती हूँ. बट आई वुड लाइक टू से लाइक फर्स्ट वीक ऑफ शूटिंग, ऑन द सेकेंड डे ऑफ शूट और थर्ड डे ऑफ शूट, एक सीन था मेरा जहाँ मैं वॉक करके जा रही हूँ. एक ही शॉट था और उस एक वॉक के हमने 20 टेक दिए. नहीं क्योंकि मेरी एक्टिंग ख़राब थी, क्योंकि कैमरा पे फोकस नहीं था उस दिन. हमारे मेन डीओपी गए थे कहीं तो कुछ काम से, और कोई और था, कुछ तो था, और फोकस ऑफ हो गया था. तो उस 20 टेक में मैंने ग्लिसरिन एक बार भी नहीं लिया, और मैं बस 2 घंटे तक उसी लाइक रोने वाले जोन में रही. एंड देन आई रियलाइज वो मेरी लाइक पागलपन थी कि मैंने क्यों ऐसा किया. जस्ट रिलैक्स करते और बाकी लोगों के जैसे ग्लिस लेके करो आप एक्टिंग, आप इतना इनटू 2 घंटे तक. तो या वो पागलपन था. मैं बहुत रोई थी उस दिन, और फिर मैं इतनी लाइक हो गई थी. आई कॉन्ट एक्सप्लेन. थैंक यू सो मच एवरीबॉडी. आप लोगों ने हमें इतना प्यार दिया, इतना सपोर्ट किया. आई होप हमारे शो से आपने कुछ सीखा हो. हमने कोशिश की है कि हम समाज में एक छोटा सा डिफरेंस क्रिएट करें. सो प्लीज़ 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 कंटिन्यू टू गिव अस लव.